नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि ई रिक्शा का गियर बॉक्स जो होता है, जो खट खट आवाज़ करता है, उसको कैसे ठीक किया जाए। कभी कभी होता है कि इसका अंदर का जो होता है पिनियन टूट जाता है। हमारा जो ये गियर बॉक्स है ये KSD मॉडल का है, ये KSD मॉडल का है। और जो है इसमें अंदर में 2 पिनियन रहता है इसका। एक रहता है आपका गुच्छा पिनियन बोला जाता है उसको, वो तो गरारा बोलता है, वो तो क्राउन बोलता है। एक ये पिनियन एक रहता है और दूसरा ये पिनियन छोटा पिनियन रहता है। ये हो गया हमारा बड़ा पिनियन, ये हो गया हमारा छोटा। इसे डबल गियर भी कहा जाता है। और यही 2 पिनियन इसके अंदर रहते हैं और इसी कारण से हमारा इस गाड़ी चलता है। इसमें एक्सल दोनों साइड से एक्सल घुसता है, एक ये साइड और एक ये साइड। तो आज हम आपको बताने वाला यही है कि ये जो जिस ई रिक्शा से इसको खोला गया है, उस ई रिक्शा जो है वो आगे चलने मतलब गाड़ी चलने पर खट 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 मार रहा है। तो इसका एक्सल बेरिंग सारा कुछ सही है, लेकिन फिर भी जो है ये आवाज़ कर रहा है। तो इसके लिए हम लोग जो है इसके गियर बॉक्स को खोले हैं और चलिए अब देखते हैं इसके अंदर में क्या समस्या हुई है। देखते रहिए। अब हम इसको 8 नंबर गोटी रेंज से खोलते हैं और धीरे धीरे इसको हम जो है सारे इसके जो है 8 नंबर नट को खोलेंगे। ये हमारा जो KSD गियर बॉक्स है, ये अधिकांश गाड़ी में यही गियर बॉक्स होता है। और जब हमारा ई रिक्शा आवाज़ करने लगता है खट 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 खट, मतलब जो जिसमें बेरिंग का प्रॉब्लम नहीं होता है, एक्सल का प्रॉब्लम नहीं होता है, तो लास्ट में जो है हमारा गियर बॉक्स में ही प्रॉब्लम होता है। इसलिए हम इसको जो है खोल रहे हैं। धीरे धीरे इसके सारे नट को खोलेंगे, सॉरी सारे बोल्ट को खोलेंगे। और उसके बाद जो है हम इसको अलग करेंगे। सारा हमारा खुल चुका है और इसको जो है हम अलग करेंगे दोनों पार्ट को। ये आप देख सकते हैं धीरे धीरे जो है थोड़ा सा मार के इसको अलग कर रहे हैं और ये दोनों पार्ट अलग हो रहा है। और ये हमारा दोनों पार्ट अलग हो चुका है। इसमें आप देख सकते हैं 2 पिनियन है, एक बड़ा एक छोटा। ये हमारा डबल गियर हो गया, जिसको हम पहले आपको दिखा चुके हैं। यही जो रहता है डबल गियर इसको बोला जाता है। बेरिंग से भी देख सकते हैं, इसमें बेरिंग भी अंदर में लगे होते हैं। अब देख सकते हैं ये हमारा पिनियन है, बड़ा पिनियन। और इसका जो हम देख रहे हैं कि एक दांत टूट चुका है इसका, और इसी कारण हमारा जो है गियर बॉक्स आवाज़ कर रहा था, खट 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 गाड़ी आवाज़ कर रहा था। और समझ में नहीं आता कि कहाँ का आवाज़ जाएगी। बेयरिंग का भी आवाज़ नहीं है, एक्सल का आवाज़ नहीं है, तो कहाँ का आवाज़ है। तो लास्ट में हमको देखे कि ये इसका दांत एक टूट चुका है। तो यही हमारा दांत टूटने की वजह से बार बार जो है टकरा रहा है, कट खट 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 जितना बार घूम रहा है उतना आवाज़ कर रहा है। इसी कारण जो है ये हमारा टूट चुका है और इसी को हमको जो है बदलना होगा। उसके बाद इसको बदलने से हमारा गाड़ी का आवाज़ ख़त्म हो जाएगा। और जो है इसको इस पिनियन को हम बदलेंगे। ध्यान रखिएगा जब भी पिनियन बदलिएगा तो इसका जो है अंदर का जिसमें एक्सल घुसता है, इसको जो है इसमें देख लीजिएगा कि कितना दांत वाला है। ये देखिए टूटा हुआ है, दिख रहा है बहुत अच्छी तरह से। ये दांत टूट चुका है। और जो है कभी भी इसको बदलिएगा तो याद ध्यान में रखिएगा कि ये 18 दांत का है ना 16 दांत का है। ई रिक्शा में अभी तक के सभी ई रिक्शा में 2 ही तरह के पिनियन आते हैं, एक 16 दांत, एक 18 दांत। इसको ध्यान में रखिएगा। हम इसको जो है केरोसिन तेल से अच्छी तरह धो लेंगे और जो है अच्छी तरह से इसको जितना पहले का जो लट्ठा लगा हुआ है, पैकिंग लगा हुआ है, उसको अच्छा से छील लेंगे, जिससे जो है फिर से जो हम लोग अभी नया देंगे लट्ठा वो अच्छी तरह से जमे और टाइट रहे और जो है ऑयल लीकेज ना हो और अच्छी तरह से हमारा रिक्शा चलती रहे। अच्छी तरह से इसको हम लोग साफ़ करते हैं और साफ़ करने के बाद केरोसिन तेल से, जिसको मिट्टी का तेल बोला जाता है, केरोसिन तेल से धोएंगे। बेयरिंग में जो कितना कचरा लगा हुआ है सबको हम अच्छी तरह से वॉश करेंगे और जो है साफ़ करने के बाद हम लोग
इसको अच्छी तरह से देखेंगे कि कहीं इसका जो है और कुछ तो नहीं हुआ है। बहुत कचरा हो गया था, ये बहुत दिन के बाद खुला हुआ गियर बॉक्स है। और इस गियर बॉक्स में हमारा जो है 3 तरह के बेरिंग लगते हैं, एक 6006, एक 6004 और एक 6201। ये 3 प्रकार के बेरिंग हमारे गियर बॉक्स में जिसमें फिट है। और इसमें बेरिंग की संख्या, इसमें मतलब पूरा गियर बॉक्स का बेरिंग की संख्या 7 पीस है, जिसमें 2 6006 है, 2 6004 है और 2 6201 है, 3 6201 है। ये हमारा जो है अच्छी तरह से हम लोग इसको धो लिए हैं और हम आप देख सकते हैं पूरा साफ़ लग रहा है। जितना गंदा है कचरा है सब हम लोग धो के इसको निकाल दिए हैं केरोसिन तेल से। और ये हमारा गियर बॉक्स का दोनों पार्ट है और इसको हम लोग जो है इसमें हम लोग ऑयल सील लगाए हैं, जिसको हम अच्छी तरह से बैठा देंगे। ऑयल सील को ध्यान से ठोकिएगा, नहीं तो ये ऑयल सील हमारा ख़राब हो सकता है। तो इसको अच्छी तरह से हम लोग बैठा लेंगे जिससे कि ऑयल लीकेज ना हो और हमारे व्हील में ऑयल ना आए। इसी कारण हम लोग ऑयल सील इसमें लगाते हैं। ऑयल सील लगाने का मुख्य कारण है कि हमारा व्हील में, ड्रम में ऑयल ना आए और ऑयल लीकेज ना हो और ऑयल की कमी ना हो। अगर ऑयल आने लगेगा तो ऑयल का लीकेज होगा तो ऑयल निकलते जाएगा, ख़त्म हो जाएगा गियर बॉक्स में, फिर जो है हमारा पिनियन टूट जाएगा। यही कारण होता है। इसलिए ऑयल सील को हम लोग ध्यान से लगाएंगे। और ये हमारा हम लोग ये वाला ऑयल सील लगा लिए और दोनों साइड में ऑयल सील लगता है, अच्छी तरह से लगा लेंगे। उसको हम लोग जो पिनियन हम लोग लगा रहे हैं, पिनियन को अच्छी तरह से बैठाना है। पिनियन को अच्छी तरह से बैठाएंगे क्योंकि अगर अच्छी तरह से नहीं बैठेगा तो गाड़ी अच्छी तरह से चलेगा भी नहीं। इसलिए हम लोग धीरे धीरे से इसको ठोकेंगे, क्योंकि ज़ोर से नहीं ठोकना है। और धीरे धीरे ठोकने के बाद इसको घुमा कर देख लें कि सही तरह से ये काम कर रहा है कि नहीं। और इसके बाद जो है हम लोग इसमें उसके छोटे वाला पिनियन को डालेंगे, गियर पिनियन जिसको कहा जाता है, डबल गियर। ये जो हमारा पिनियन है, ये छोटा वाला पिनियन, इसमें जो याद रखिएगा दोस्तों, ये जो वाशर दिख रहा है आपको, प्लास्टिक वाशर, इसको कभी भी भूलिएगा नहीं। बहुत गाड़ी में होता है कि खोलने के बाद इसको भूल जाता है, इसके बाद जो है गाड़ी का आवाज़ बढ़ जाता है। इसलिए इस वाशर को ध्यान से रखिएगा कि ये जैसे खोले थे फिर उसी तरह उस वाशर को लगा दे। और हम लोग घुमा कर देख रहे हैं कि कोई आवाज़ तो नहीं आ रहा है और हमारा सब सही तरह से काम कर रहा है और खट खट वाला जो आवाज़ वो ख़त्म हो गया है। और हम इसको जो है लट्ठा दे के इसको हम चिपका देंगे अच्छी तरह से और टाइट कर देंगे। अब नट लगा रहे हैं और इसको हम लोग जो है टाइट कर देंगे। अब दोनों साइड हम लोग इसमें ऑयल सील लगा चुके हैं और लट्ठा भी लगा चुके हैं। और ये हमारा गियर बॉक्स जो है अच्छी तरह से टाइट कर लेंगे। और इस साइड में भी ऑयल सील नहीं लगाए हैं तो इस साइड लगा लेते हैं। इसमें 3 ऑयल सील लगते हैं, दोनों साइड एक एक करके और एक मोटर के पास। दोनों साइड जो लगते हैं वो 20-42-7 और दोनों साइड 20-42-7 लगते हैं। और कभी कभी दूसरे टाइप के गियर बॉक्स में 20-42-5 नंबर के ऑयल सील लगते हैं। और मोटर जिसमें घुसता है उसमें 25-35-7 नंबर के ऑयल सील लगते हैं। ऑयल सील दोस्तों जब भी लगाइएगा थोड़ा ध्यान से लगाइएगा और सावधानीपूर्वक लगाइएगा, क्योंकि अगर ऑयल सील ख़राब हो जाएगा तो आपका व्हील में, आपका ड्रम में जो है ऑयल आने का शिकायत हो जाएगा, जिससे जो है तेल जो है हमारा ड्रम में आने लगेगा, फिर ब्रेक नहीं लगेगा उससे और एक नया परेशानी आ सकती है। इसलिए ऑयल सील को ध्यान से लगाइएगा, आराम से लगाना है ऑयल सील को। ऑयल सील हमारा ये लग चुका है। अब जो है हम इसमें जो टाइट कर देंगे अच्छी तरह से, सारा नट को अच्छी तरह से टाइट करने के बाद ये हमारा जो है ये रेडी हो गया। और इसको जो टाइट करने के बाद हम इसको कोई भी जिस ई रिक्शा से इसको खोले हैं उसमें लगा के
लगा दीजिए, फिट कर दीजिए दोनों साइड से, तो जैसे था पहले खोला हुआ उस तरह टाइट कर दीजिए। ये आपका गाड़ी आवाज़ जो कर रहा था खट खट खट, वो आवाज़ इसमें बंद हो जाएगा 100%। अगर आपको कोई चीज़ समझने में दिक्कत आ रही है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम उसका जल्द से जल्द जवाब देने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।